हेलो दोस्तों, आज हमारे पास आ रखी है क्रोटोस की बाइक। आप देख सकते हैं इसमें बैटरी में इसकी बैटरी ख़राब हो रखी थी, जो कि 12 वोल्ट की बैटरी भी ख़राब थी। तो मैंने अपनी दूसरी 12 वोल्ट की बैटरी लगाई है फ़िलहाल। और इसकी जो बड़ी वाली बैटरी है वो भी डिप डिस्चार्ज आ चुकी है। उसको हमने सही करके चार्जिंग पे लगा रखा है अभी फ़िलहाल, तो ये चार्ज हो रही है। उसके अलावा हमारे पास ओला आ रखी है, उसमें चार्जिंग प्रॉब्लम थी, उसको भी नया चार्जर लगाया उसका हमने। एक एथर है और ओला। आपको कोई भी काम कराना हो गाड़ी का, कोई भी गाड़ी हो आपकी इलेक्ट्रिक, तो आप हमारे पास बेझिझक आ सकते हैं और अच्छा और रीज़नेबल रेटों में आपका काम होगा। धन्यवाद।